Sureka, please pick up the phone. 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 हाय गाइस, तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आएगा। बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। और आप लोगों को कौन सा पार्ट हमारी वीडियो में चला, कौन सा पार्ट हमारी वीडियो में आपको अच्छा नहीं लगा, वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। तो हम आपके लिए और भी अच्छी रिंगटोन बना के ले आएंगे। और टेक्निकल की या फिर जैसे रिंगटोन आपने आपको अपने नाम की बनवानी है तो आप हमें कमेंट करके बता देना और अपना नाम टाइप कर देना। तो हम अगले दिन या उसी दिन अपने चैनल पर अपलोड कर देगा, तो आप वहाँ से सिंपली उसे देख सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। और आपको अच्छी लगे हमारी रिंगटोन तो आप अपने फ्रेंड को शेयर भी कर सकते हो उस रिंगटोन को। तो अब वो भी अपने नाम की अगर बनवाना चाहता है तो वो हमें कमेंट कर सकता है। ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी ही लगेगी, तो हम आपके लिए और भी रिंगटोन लेके आएंगे। ठीक है। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जल्दी कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो बनाएंगे और नोटिफिकेशन बेल आइकन और कर लेना जल्दी। ठीक है। इसके लिए हम जो भी वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा।